चिकन साथ खावा वाला कंसेप्ट देखने वाला है एंड लो ये अभी फिलहाल जैसे कि आप देख रहे हो चिकन को मैंने धो करके बीच में हल्दी और नमक के साथ मैरिनेट करके थोड़े पीस हो दिया साथ ही साथ प्याज और थोड़ा सा उसमें कोई मसाला मेथी वगैरह देकर उसको मैंने इसको तेल में गर्म करने के लिए दिया।